मानो या ना मानो भगवान तो है। आज अगर मैं आपके सामने ये वीडियो बना रहा हूँ या आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रहा हूँ तो ये भगवान की बदौलत है कि हम जिंदा लौट कर आए हैं। शायद ये मेरी लास्ट वीडियो हो सकती थी या आपको ये वीडियो देखने को मिलती भी ना। सच में डर लग रहा है बहुत ज़्यादा, अगर हम आज वापस ना लौट पाते। बहुत डर लग रहा है क्योंकि हवाएं बहुत तेज़ लग रही है, बहुत ज़्यादा तेज़। आज तक मैंने इतनी तेज़ हवा देखी नहीं कसम से। तो इस वीडियो में मैं आज आपके साथ अपना त्रिउंड ट्रैक एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ जिसमें हमने मौत को अपने सामने देखा। और इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि ऐसी कौन सी हमने गलतियाँ करी जिसके कारण हमको ये मुसीबत झेलनी पड़ी। स्नोफॉल एंड ट्रैक सोलो, आई लाइक इट। स्नोफॉल को देखने की एक्साइटमेंट में आपसे भी हमारी तरह ये गलतियाँ ना हो जाएं, तभी मैं आपके साथ अपना ये एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ। करते हैं वीडियो की शुरुआत। मैं हूँ आपका अंकुश भारद्वाज। अगर मैं हूँ आपके साथ तो डेफिनेटली बनेगी बात। फुल एक्साइटमेंट में हमारी मैक्लोडगंज से जर्नी स्टार्ट हुई। ऊपर जाने का रास्ता मुझे नीचे। अरे भाई वो ऊपर गल्लू टेंपल तक जाएंगे, फिर हम गाड़ी को नीचे खड़ी करनी है हमने। ऊपर रास्ता होगा गल्लू टेंपल जाने का। ब्रो नीचे नहीं खड़ी करनी गाड़ी इसके होटल ऊपर जगह नहीं होती गल्लू टेंपल जाने। अभी कह रहा वहाँ चेंज करना, सब कुछ गाड़ी खड़ी करनी ना है। अभी चेंज करो, वहाँ कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा। कुछ नहीं है गल्लू टेंपल में। अपनी गाड़ी पार्क करके हमने गल्लू टेंपल तक के लिए टैक्सी बुक करी जहाँ से रियल ट्रैक स्टार्ट होता है। चलो हमारी अब त्रिउंड की जर्नी स्टार्ट हो गई है। भागसू से हमने स्टार्ट किया है। अब हम जा रहे हैं गल्लू टेंपल जो कि यहाँ से 5 किलोमीटर है। कुणाल भाई हमारे ड्राइवर साथ दे रहे हैं हमारा। नीचे बोलते हैं ना बंदों को कि अपनी गाड़ी लेके मत जाना, पर बंदे सोचते हैं कि अपने फायदे के लिए बोल रहे हैं। यहाँ के जब फंसते हैं ना तो सोचते हैं बंदे की। सो दिस इज़ अ टिप फॉर यू ऑल कि मैक्लोडगंज से गल्लू टेंपल तक अपना व्हीकल ना लेकर जाएं। इंस्टेड ऑफ दैट 500-600 रुपए की एक टैक्सी हायर कर लें। 10-15 हज़ार का नुकसान हो जाएगा, उससे बेटर नहीं है 500-600 रुपये खर्च लो। वी आर ऑल सेट टू बिगिन फॉर ट्रैक। बिल्कुल रेडी हैं हम त्रिउंड ट्रैक करने के लिए। अभी थोड़ा ब्रेकफास्ट वगैरह कर रहे हैं, पराठे वगैरह खाएंगे अंकल के पास। यहाँ से अप्रॉक्सीमेट 6 किलोमीटर्स का ट्रैक है। 1 किलोमीटर हो गया है। हाँ जी सागर जी। इनकी शॉप जो है वो है बिल्कुल गल्लू टेंपल के साथ। ट्रैक यहीं से स्टार्ट होएगा। अंकल के हाथों के आज हम पराठे खाएंगे। पर प्रतीक काम आने वाला था, कहता अंकल के हाथ के पराठे खाने तो मेरे हाथ की चाय भी पी के देखो। के साथ हमारा ट्रैक स्टार्ट। We all four are ready. बम बम। किसान मजदूर एकता। ऑलमोस्ट 500 मीटर करा अभी हमने कवर। कमल थक गया? नहीं थका? चलो इंटरव्यू करते हैं सबसे पहले। आज तक का हाईएस्ट तूने कितना ट्रैक किया है? मैक्सिमम खीरगंगा कितने किलोमीटर है? और प्रतीक तूने? चूड़धर 16। ठीक है, मेरा भी मैक्सिमम 22 किलोमीटर का ही है चूड़धार वाला। साहिल रोशन और ऋषु भाई मैक्सिमम ट्रैक कितना किलोमीटर का किया? मैक्सिमम ट्रैक कितने किलोमीटर का किया है? सबसे बड़ा ट्रैक आज तक
कितने किलोमीटर का है वो? और बेस कैंप से 70 किलोमीटर। बताना चाहूँगा अगर आपको लगता है ये काफ़ी ज़्यादा टफ ट्रैक है तो आप बिल्कुल गलत हो। बहुत ही इजी ट्रैक है स्टार्ट में। अभी तक का एक्सपीरियंस ऐसा है कि भाई कुछ टफ नहीं है यहाँ का ट्रैक। हमारे साथ के पहली बार आने वाले ये बंदे बोल रहे हैं कि कुछ है ही नहीं यार ट्रैक में, कुछ दम ही नहीं है, कुछ एडवेंचर ही नहीं हो रहा। ऊपर जाके देखते हैं कुछ अगर हमारे को डिफरेंट मिलता है। लगता है भगवान जी हमारी बातें ही सुन रहे थे। कहते ऊपर पहुँचो दिखाता हूँ तुम्हारे को एडवेंचरसली। थक के सांस चढ़ गई है, पर एक्साइटमेंट लेवल पूरा है, फुल है। मन है कि आधे घंटे में कवर कर दूँ। लेट्स सी। ये मिड यू कैन से बेस कैंप है। चलो देखते हैं कुछ खाने पीने को मिलता है। 50% हमारा कवर हो गया। ये है बेस कैंप। यहाँ पे एक शॉप है, अगर आपको कुछ खाने पीने का लेना यहाँ से ले सकते हो। दिस इज आवर सेकेंड एक्सपीरियंस। फर्स्ट टाइम मैं ये ऋषु भाई के साथ आया था और हमने सेम डे ट्रैक करके सेम डे वापस आ गए थे नीचे। हम 4 बजे गए थे शाम को और अंधेरा मतलब सनसेट के बाद हम अप्रॉक्स 6:30 वापस आ गए थे। वो भी एक्सपीरियंस वन ऑफ द गुड मेमोरीज में है। कम करेंगे 5 kg नीचे जाके खाओगे। मैं तो नहीं करूँगा, मुझे मालूम है आपका। आधे घंटे का और ट्रैक रह गया। अब स्टीप ट्रैक स्टार्ट होने का देखते हैं। ये ट्रैक है पीछे। आपको दिख रहा होगा पीछे छोटा सा ये मेन पॉइंट है त्रिवेंद्र का, जो यहाँ से 1 किलोमीटर का डिस्टेंस है। वो काफ़ी ज़्यादा टफ है। देखते 200 मीटर बाद आपको व्यू दिखाता हूँ। मानो जन्नत में आ गए हो। सच में यह नज़ारे जन्नत से कम तो नहीं है। वाह, यहाँ का टेम्परेचर था -4 डिग्री। सो मैंने सोचा कि यार 5-10 पुशअप मार के थोड़ा सा बॉडी को गर्म कर लिया जाए। हम त्रिवेंद्र से अपने कैंप की ओर जा रहे हैं। अप्रॉक्सीमेटली 1 किलोमीटर है आगे। देखते हैं कैसा है वो लोकेशन। सो कैंप साइट से हम थोड़ा सा पीछे, ये दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे है हमारी कैंप साइट। बस पहुँच जाएंगे हम 5-10 मिनट में। दिखाता हूँ आपको कैंप साइट। सो फाइनली हम पहुँच चुके हैं यहाँ पे और बहुत तेज़ हवाएं चल रही है। आपको आवाज़ें आ रही होगी।
टेंट में हम लेट चुके हैं। हमारा भाई, इसकी तबीयत थोड़ी ख़राब थी तो ये सो गया। जो यहाँ के ओनर हैं उन्होंने बताया कि यार अपनी सेफ्टी का खुद ध्यान रखो, क्योंकि कभी भी स्नोफॉल हो सकती है। तो यार उन्होंने बोला कि यार मेरी तबीयत तो ख़राब है, उनकी तबीयत ख़राब है मतलब, तो अपनी सेफ्टी खुद ध्यान रखना। डरा के तो चले गए यार, बहुत डर लग रहा है कि हवाएं बहुत तेज़ चल रही है, बहुत ज़्यादा तेज़। आज तक मैंने इतनी तेज़ हवा देखी नहीं कसम से। वैसे कभी भी स्नोफॉल हो सकता है, उन्होंने बताया 2-3 फीट हो सकता है, अनएक्सपेक्टेड हो सकता है। सच में डर लग रहा है बहुत ज़्यादा। जब से आया हूँ अंदर ही बैठा हूँ, हवाएं इतनी तेज़ चल रही है, मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हो रही यार, बिल्कुल भी कि बाहर जा पाऊँ, इतनी तेज़ हवा है ना यार, सच में यार अनएक्सपेक्टेड है यार। रात कैसे बीतेगी पता नहीं। लेट्स सी, देखते क्या होता है, बताते हैं आपको। किसी तरह हिम्मत करके हम कैंप ओनर के पास पहुंचे डिनर करने के लिए। आपको कितना टाइम हो गया यहाँ पे? सितंबर 15 से। नहीं, काम करते हुए 2015 से 5 साल हो गए। कितना आपको टाइम हो गया? मतलब यहाँ पे कब से हो? हाँ। सितंबर 15 से। और सुनने दो उनकी। 2009 से। अच्छा, 9 से। मतलब मैक्सिमम कितनी यहाँ पे स्नोफॉल हुई है? कितने फुट? 6 फुट। तब तो नीचे चल जाते हैं ना। कल चल जाएंगे, नीचे से ज्यादा पाएगी है ना? क्यों वो भाई? नो स्मोकिंग जोन। तो ये हमारे पप्पू जी, हमारे पप्पू आई हैं। इनका खाना खा के क्या एक्सपीरियंस बताओ यार। बहुत बढ़िया पप्पू भाई, खाना फुल के तो बहुत ही लाजवाब थे। मजा आ गया। केवल भाई ने सब्जी बनाई, ऐसा सुनने में आया था। केवल भाई दर्शन करा दो यार अपने। ये हमारे केवल भाई है, इन्होंने बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाई थी। जो भी आए किसी से पूछ लेना, बाबू गेम्स। ये तिरुन से कितने नीचे है भैया? 1.5 किलोमीटर। 1.5 किलोमीटर नीचे है। बहुत ही अच्छी हॉस्पिटैलिटी है इनकी। बहुत प्यारी जगह पे इन्होंने कैंप सेटअप किया है। लोकेशन भी बहुत सही है। ऑसम वेदर, बर्फ पड़ रही है बाहर। भैया को 2009 से है ना, मतलब 11 साल का एक्सपीरियंस है, तो आप आइडिया लगा ही सकते हो कि इतना ही बेहतरीन काम कर रहे हैं लोग। बर्फ भी पड़ रही है, देखो स्नोफॉल हो रही है, आपको नज़र आ रहा होगा हल्का हल्का। इनके एक्सपीरियंस के हिसाब से कि सुबह वाइट हो जाएगा। अभी तो देखो वाइट हल्का हल्का है। इनके एक्सपीरियंस के हिसाब से सुबह 1 फुट तक हो जाएगी। चलो देखते हैं कितना इनका एक्सपीरियंस काम करता है। बाकी बहुत ही टेस्टी खाना बनाया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। स्नोफॉल हो रहा है, ज़ीरो विजिबिलिटी, कुछ दिख ही नहीं रहा। देखो आप नीचे। हाँ जी भाई जी, ज़ीरो विजिबिलिटी। बाहर हो रहा है स्नोफॉल, और भाई डर लग रहा है बहुत ज़्यादा। देखो हमारे साथ दोस्त बैठे हैं, प्रतीक, कमल, मी एंड रिशु। स्नोफॉल बहुत ज्यादा है, बहुत खतरनाक आवाज। दिस इज स्नॉर्म। आपको आवाज़ आ रही होगी। स्टॉर्मिंग चल रही है बहुत ज्यादा, बर्फीला तूफान है ये। डर बहुत लग से रहा है। पूछते हैं सबसे पहले कि कमल भाई एक्सपीरियंस कैसा है? प्रतीक सो रहा है, इसको जल्दी पहले पकड़ लो क्योंकि ये सबसे पहले सो जाता है। बर्फ वाला बंदा ये स्कीमो पर। भाई कैसा एक्सपीरियंस? बढ़िया वीर बढ़िया। और तू बता भाई। वीर कैम है पूरे। बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हो रहा है। भाई कैसा एक्सपीरियंस है भाई? बहुत स्नोफॉल हो रहा है। Last night was so scary, dangerous and crazy. एक्सप्रेस नहीं कर सकते वर्ड्स में कि कितनी स्केरी थी। हवा जैसी चल रही है ना, ये तो कुछ भी नहीं है। रात स्नोफॉल हुआ एंड स्नो स्टॉर्म भी हुआ। अभी आपको बाहर जाके मैं दिखाऊंगा कि कैसा स्नो स्टॉर्म हुआ। मैंने खुद भी नहीं देखा अभी। मेरे लिए भी सरप्राइज़ होएगा, आपके लिए भी सरप्राइज़ होगा। चलो आपको बाहर जाके मैं दिखाता हूँ। बट लास्ट नाइट वॉज सो डेंजरस। ये टेंट जो दिख रहा है ना आपको, ये हमारे ऊपर गया था, इसके ऊपर इतना स्नोफॉल हुआ। चलो आपको बाहर जाके दिखाता हूँ।
अर्ली मॉर्निंग 8 बजे हमें यहाँ से निकलना पड़ा बिकॉज़ जितना भी ट्रैक का रास्ता था वो सारा स्नो से ढक चुका था और स्नो स्टॉर्म और स्नोफॉल होता ही जा रहा था। तभी कैंप ओनर्स ने बोला कि अभी निकलना आपके लिए सही है, नहीं तो बाद में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। आगे हेलो सो इस स्नो स्टॉर्म को आप देखकर आइडिया तो लगा ही सकते हो कि कितना खतरनाक था ये। आजो आराम से। स्नोफॉल देखने में तो बहुत अच्छा लगता है बट वी वर नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दैट। सबसे बड़ी गलती हमारी यही थी कि हम ऑनलाइन वेदर फोरकास्ट देख कर आए थे। सो कभी भी आप पहाड़ों पर ट्रैवल कर रहे हो तो नेवर एवर ट्रस्ट वेदर फोरकास्ट। ये हमारी लाइफ की सबसे बड़ी गलती हो सकती थी। सो अमेजिंग एक्सपीरियंस, मज़ा आ रहा है यार स्नो पे ट्रैक करने का। काफ़ी लोग स्लाइड करके आ रहे हैं, वो काफ़ी स्लो आ रहे हैं, इसलिए वॉक करना बेटर ऑप्शन है एज पर मी। अगर आपने कंफर्टेबल शूज़ पाए हुए तो वॉक करना बेटर ऑप्शन। क्या सही व्यू है। This is base camp. And this is भागसुनाग वाटरफॉल। आपको वाटरफॉल दिखाता हूँ। गर्मियों में काफ़ी लोग आते हैं यहाँ पे। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप आपको मेरा एक्सपीरियंस पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। और जाने से पहले मेरी सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप कभी भी पहाड़ों पर आएँ तो प्लीज़ गंदगी मत फैलाएं। ये मेरी और आप सभी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सब्सक्राइब माई चैनल कैंपस ईमो ऑन YouTube। थैंक यू सो मच।